हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज हम पढ़ेंगे फोनिक्स, अ मेथड फॉर टीचिंग पीपल द प्रॉपर वे टू रीड एंड राइट इन अल्फाबेटिक लैंग्वेज इज कॉल्ड फोनिक्स। अगर हम सिंपल भाषा में समझें तो फोनिक्स एक अल्फाबेटिक लैंग्वेज सिखाने का तरीका है जिसके द्वारा हम इंग्लिश पढ़ना और लिखना सीखेंगे। There are 26 letters in English alphabets which make 44 sounds. English alphabets में 26 letters होते हैं जिसके द्वारा हम 44 sounds बना सकते हैं। These 26 letters include 5 vowel letters and 21 consonant letters. जो हमारा 26 alphabets है इसमें हमारा 5 vowel letters है और 21 consonant letters है। The 5 vowel letters are A, E, I, O, U। ये हमारा है vowel letters। The 21 consonant letters are B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z। अभी हम चार्ट के ज़रिए देखेंगे कि ये 26 अल्फ़ाबेट से हम 44 साउंड्स कैसे और क्या क्या बना सकते हैं। 26 लेटर्स का इस्तेमाल करके हम बनाएंगे 44 साउंड्स। हमने अभी पढ़ा कि हमारा 5 वोवेल लेटर्स है और 21 कॉन्सोनेंट लेटर्स है। हम 5 वोवेल लेटर्स का इस्तेमाल करके हम बनाएंगे 19 वोवेल्स साउंड्स और हम 21 कॉन्सोनेंट लेटर्स का इस्तेमाल करके हम बनाएंगे 25 कॉन्सोनेंट साउंड्स। इसमें हमारा वोवेल साउंड्स 19 कौन सा है? शॉर्ट वोवेल साउंड से 6, लॉन्ग वोवेल साउंड से 6, आर कंट्रोल वोवेल साउंड से 5 और डिप्थोंग्स वोवेल साउंड से 2। 2, 5, 6, 6 हमारा 19 वोवेल्स साउंड से और कॉन्सोनेंट साउंड से 25 जो कि हम 21 लेटर्स को इस्तेमाल करके हम बनाएंगे। हमारा कॉन्सोनेंट साउंड से 18 और डायग्राफ साउंड से 7 और 18 25 और 19 44। हम 26 लेटर्स का इस्तेमाल करके 44 साउंड्स बनाएंगे। आने वाला हम मेरे वीडियो में देखेंगे हमारा 19 वोवेल साउंड्स क्या क्या है और हमारा 25 कॉन्सोनेंट साउंड्स क्या क्या है। ये हमारा जो शॉर्ट वोवेल साउंड्स है ये क्या है, लॉन्ग वोवेल साउंड्स क्या है और आर कंट्रोल वोवेल साउंड्स क्या है, डिप्थोंग्स वोवेल साउंड्स क्या है, इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। और हम कॉन्सोनेंट साउंड्स के बारे में भी पढ़ेंगे। कॉन्सोनेंट साउंड्स जो 18 है इसके बारे में पढ़ेंगे और डायग्राफ साउंड्स 7 के बारे में भी हम पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। फिर मिलते हैं अगले लेसन के साथ। थैंक यू।